हमको दहेज में कार नहीं, लड़की का संस्कार चाहिए। क्योंकि मैं उन लड़कों में से नहीं हूं कि लड़की के बाप के पैसे पे मरे, लड़की के दहेज पे मरे और लड़की के सुंदर शकल पे जाकर के उससे शादी कर ले। नहीं, मुझे एक लड़की में समझदारी, वफादारी और संस्कार चाहिए। क्योंकि पैसा और चेहरा एक समय के बाद खत्म हो जाता है, लेकिन लड़की के अंदर गुण, नेचर, वफादारी और संस्कार जीवन भर रहता है। तो थोड़ा मैं इस टाइप का लड़का हूं। बन के धनिया तो हर धन हम भइनी, जे पिया तो